سليم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. इससे पहले जहन्नम की हौलनाकी के बारे में बताया गया था. आज का टॉपिक जन्नत क्या है और किसके लिए. इंसान दो तरह के होते हैं. कुछ लोग वो होते हैं जो डर कर किसी की बात मानते हैं और कुछ लोग वो होते हैं जिनको डर नहीं होता, अलबत्त लालच होती है. लालच में वो किसी की बात मानते हैं कि वो फलां चीज देगा, हमें फलां देगा फलां देगा. अल्लाह ताला ने दोनों ही तरीका अपनाया. उसे पता था वो हमारा खालिक है, उसे पता था हम किस किस तरह के लोग हैं. तो कभी डरा धमका करके हमने कुछ करने के लिए कहा और कभी ऑफर करके कि तुम्हें ये ऑफर मिलेगा, तुम्हें ये मिलेगा. किसी को कहा वदउहु खौफं व तमअ, अल्लाह तबारक व तआला को पुकारो डर कर और लालच के साथ. इसी को कहा जाता है तरगीब व तरहीब. तरगीब के माने होते हैं लालच दिलाना, शौक दिलाना कि तुम ये करोगे तो ये मिलेगा, ये करोगे तो ये मिलेगा. और तरहीब कहते हैं डराने के माने कि अगर तुम ये नहीं करोगे तो तुम्हें ये ऐसी सजा दी जाएगी, ऐसी सजा दी जाएगी, ऐसी सजा दी जाएगी. तो अल्लाह ताला ने दोनों तरीका अपनाया, तरगीब का भी लालच का भी और खौफ तकलीफ का भी. तो डराने के लिए जहन्नम तैयार किया और लालच दिलाने के लिए जन्नत तैयार किया कि इंसान अल्लाह तबारक ताला की इताअत में लग जाए, जहन्नम से डर कर अल्लाह की इताअत में लग जाए और जन्नत की लालच में अल्लाह ताला की इताअत में लग जाए, फरमाबरदारी में लग जाए. कई शायद में وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. تم جلدی کرو, تم جلدی کرو اللہ کی مغفرت کی جانب, اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے. عرضها السماوات والأرض, جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے, جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے برابر ہے, اور یہ متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے. تو جنت کی چوڑائی عرضها السماوات والأرض. اور دوسری آیت میں کہا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاءِ. تم جلدی کرو اللہ کی مغفرت کی جانب, اللہ سے مغفرت طلب کرو, جنت کے حصول کی کوشش کرو اور اس جنت کے حصول کی کوشش کرو. عرضها كعرض السماء والأرض, جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے معنی میں. یہ جنت جس کی چوڑائی آسمان و زمین کے معنی میں ہے وہ ہے کہاں پر؟ کہا اللہ تعالیٰ نے عند سدرۃ المنتہا عندہا جنۃ المأوی. جنت اس وقت سدرۃ المنتہا کے پاس ہے, عندہا اسی کے پاس جنت ہے. یہ سدرۃ المنتہا کہاں ہے؟ ساتویں آسمان پر, جیسا کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا الجنۃ فی السماء السابعۃ ویجعلہ اللہ حیث شاء یوم القیامہ. یہ جنت ساتویں آسمان پر ہے, قیامت کے دن اللہ تعالی جہاں چاہے گا وہاں لے جائے گا اسے. اور جہنم ساتویں زمین کے نیچے ہے. جنت کی چوڑائی کہا السماوات والارض, آسمان و زمین کے معنی اس کی چوڑائی ہے, اس کی لمبائی کتنی ہے, اس کی لمبائی کے کیا پوچھ لیں, اس کا خصوصی تذکرہ نہیں کیا گیا ہے. چوڑائی بتلائی گئی ہے اسی سے جانو کہ اس کی لمبائی کتنی ہوگی. جنت میں کیا کچھ ملے گا, جنت میں کیا ملے گا؟ جنت میں جنتی جو کچھ چاہے گا سب ملے گا. اللہ تعالیٰ نے فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین. کسی بھی انسان کو پتا نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے آنکھوں کو ٹھنڈی کرنے والی کیا کیا چیزیں بنا رکھی ہیں. جزاء بما کانوا یعملون, انہوں نے جو کام کیا, نیک کام کیا, اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے کیا کچھ بنا رکھا ہے اس کا تم تصور نہیں کر سکتے. چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اعدت لعبادی الصالحین,
मा ला आइनुन रात वला उदुनुन समयात। मैंने अपने नेक बंदों के लिए वो कुछ नेमतें तैयार कर रखी हैं जिसे कभी किसी आंख ने अब तक देखा नहीं, वला उदुनुन समयात और न किसी कान ने सुना है, वला खतर आला कल्ब बशर और न किसी के दिल में बात खटके कि ऐसी जन्नत होगी ऐसी होगी। तो इस दुनिया में गैर मुतसव्वर है कि जन्नत की अंदाज की होगी। जो कुछ जो हमें बताया गया है कि जन्नत में ये मिलेगा वो मिलेगा, बस एक तशबीह है, वरना वो जन्नत तो कहीं बढ़कर है। माला यानी किसी इंसान के दिल में बात खटक भी नहीं सकती है कि उसका तस्वुर इंसान नहीं कर सकता। इस कदर अल्लाह ताला ने जन्नत की नेमतें बना रखी हैं। कहा हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम तुमिनून बिल्लाहि व रसूलिही व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिकुम व अन्फुसिकुम ذَلِكُمْ خَيْرُ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ। يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَى تِجَارَةٍ أي ایمان والو کیا تمہیں ایسی تجارت بتا دوں جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے جو تمہیں جہنم سے بچا لے تؤمنون بالله ورسوله تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم اور اللہ کی راہ میں محنت کرو اپنا مال لگا کر اپنی جان لگا کر अल्लाह के दीन को आम करने की कोशिश करो। नतीजे में क्या होगा कि अगफिर लकुम ज़ुनूबकुम व युदखिलकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कि अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा और तुम्हें ऐसी जन्नत में दाखिल करेगा जिसके नीचे नहरें बह रही होंगी, वह मसाकिन तय्यिबा और वहाँ बेहतरीन बंगला मिलेगा, नहरें बह रही होंगी। जन्नत में नहर चार तरह की होगी। कहा अल्लाह ताला ने मसरुल जन्नत लती वईदल मुत्तकून वो जन्नत की मिसाल जिसका वादा तक्वा वालों से किया गया है, फीहा अनहारु मिन माइन गैर आसिन उस जन्नत के अंदर एक नहर उस पानी की होगी जिसका पानी कभी बदलेगा नहीं, उसका मजा कभी तब्दील नहीं होगा। وَنَهَارٌ مِنْ لَبَنٍ لَمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ और एक नहर होगी दूध की और इस दूध का मजा भी कभी नहीं बदलेगा। وَنَهَارٌ مِنْ خَمْرٍ لَذَّةٍ لِلشَّارِبِينَ और एक नहर होगी मशरूब की शराब की जिसमें पीने वाले को बड़ी ही लज्जत मिलेगी। ये शराब नशे वाली शराब नहीं होगी, ये बड़ी ही लजीज शराब होगी। लज़्ज़तिल्लिशारिबीन इससे न अक्ल माउफ होगी न जिस्म मुतासिर होगा, बेहतरीन मशरूब बड़ा ही लजीज मशरूब होगा। वह नहारु मिन असली मुसफ़ा और एक नहर होगी खालिश शहद की, खालिश शहद की। ये चार किस्म की नहरें अल्लाह तबारक व तआला ने मुत्तकियों के लिए जन्नत में तैयार कर रखी हैं। जन्नत की जो कहा उसकी चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर, हर इंसान को कितना मिलेगा? कहा हर इंसान को कितना मिलेगा उसको तो अल्लाह ही जानता है। अलबत्ता हदीस में बताया गया है कि आखिरी शख्स जो जन्नत में दाखिल होगा, आखिरी शख्स जो जन्नत में दाखिल होगा कहेगा ऐ अल्लाह ये जन्नत तो भरी हुई है, हमारे लिए जगह कहाँ है? अल्लाह ताला कहेगा अगर तुमको दुनिया में सबसे बड़ी बादशाहत का तस्वीर कर लो, दुनिया में सबसे बड़ी बादशाहत का तस्वीर कर लो, अगर उसकी बादशाहत के बराबर तुम्हें जमीन मक्का जगह तुम्हें दी जाए जन्नत के अंदर तो क्या तुम खुश होगे? कहेगा हाँ या अल्लाह। अगर अल्लाह ताला कहेगा लकमिस लोहो चार बार आपने कहा कि अभी जो कहा हो उससे पांच गुना बढ़कर बल्कि असर तो हमसे आ गया, दस गुना बढ़कर हम तुमको देंगे, जाओ दाखिल हो जाओ। तो दाखिल होगा दस गुना बढ़कर के। जमीन में किसी की बादशाहत का तसव्वुर कितने से ज्यादा कर सकते हो, उससे दस गुना बढ़कर एक आदमी को मिले। तो कहा सबसे आखिरी शख्स जो उसमें दाखिल होगा उसको कहा लका
मिस्टर आशर अंसारी रहा जो मोमिन जन्नत में दाखिल होंगे, किस हया का कैफियत के साथ दाखिल होंगे। देखिए जन्नत में सारे एक साथ नहीं दाखिल होंगे, अपने मरातब और मकाम के हिसाब से दाखिल होंगे। और ऐसा मत तसव्वुर किया जाए कि जन्नत एक खुला हुआ बाग है जो लंबा चौड़ा है और सारे जन्नती एक ही दर्जे के होंगे, नहीं ऐसी बात नहीं। जन्नत में 100 दर्जात हैं, जन्नत के 100 दर्जात हैं और हर दर्जा कमा बैरत समाय वल अर्ज, आसमान और जमीन की चौड़ाई के मानी, और उसके दरमियान फासला 100 साल का फासला है। फासला 100 साल का आसमान और जमीन के मानी दोनों के दरमियान फासला, एक हदीस में कि आसमान और जमीन के मानी उसके दरमियान फासला है, और एक हदीस में है 100 साल का फासला है उसके दरमियान। और जन्नत में मकान मिलेगा, वो मकान कैसा? वो मकान मोती का मकान, मोती का मकान, एक ही मोती होगी, बड़ी लंबी चौड़ी मोती होगी। उसकी लंबाई कहा, उसकी लंबाई 60 मील, 60 मील की लंबाई होगी, लंबाई 60 मील की होगी, ऊंचाई में खड़ाई में आसमान की जानी 60 मील, और उसकी चौड़ाई फिर जमीन पर लंबाई चौड़ाई कितनी होगी अल्लाह आलम। इस तरीके से बल्कि जन्नत में एक एक दरख्त ऐसा होगा कि हदीस में है यसीरुर रा के वो फीहा मियत आमिन लायक्ताउहा इन्नसी जन्नत शजरतन, कि जन्नत में ऐसा दरख्त भी है कि उसके नीचे सवार आदमी सवारी से चलेगा, 100 साल तक चलेगा, मगर एक दरख्त को नहीं खत्म कर पाएगा, एक तरफ से आगे नहीं बढ़ पाएगा, एक तरफ के नीचे ही 100 साल तक चलता रहेगा। तो कितना बड़ा दरख्त है, एक दरख्त, एक एक दरख्त, जरा सोचिए एक एक इंसान को कितनी जगह मिलेगी। तो ये जो कहा एक मोती हो, मोती होगी, वो मोती की जो लंबाई ऊंचाई में 60 मील ऊंची होगी और चौड़ाई में उसके हर जानब उसके घर वाले होंगे, मगर एक जगह से दूसरी जगह को नजर नहीं आएगा, इतना फासला होगा कि एक दूसरे को नजर नहीं आएंगे। कहा ये जो दाखिल होंगे पहली फौज जो जन्नत में दाखिल होगी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अव्वल ज़ुमरतिन यदखुलून अल-जन्नत अला सूरति अल-क़मर लैलतल बद्र, कि पहला फौज पहला दस्ता जो दाखिल होगा जन्नत के अंदर उनके चेहरे चौधरी के मानिंद चमक रहे होंगे, चौधरी के मानिंद जो चौधरी के चांद के मानिंद चमक रहे होंगे। जो दूसरा दस्ता दाखिल होगा वो चमकते हुए सितारों के मानिंद चमक रहे होंगे, रोशन निहायत ही रोशन चमकते हुए सितारे के मानिंद होंगे। कहा जन्नती जन्नत में पेशाब नहीं करेंगे, उनको पेशाब नहीं होगा और ना पैखाना होगा और ना बलगम ही जमा होगा, ना बलगम फेंकेंगे थूक फेंकेंगे, कि उन्हें जो खाना मिलेगा सबका खाना सब बदन में जज्ब हो जाएगा, उसमें फुजला यानी कोई जायज चीज नहीं होगी। ये जो हम खाना खाते हैं उसमें से जो हमारे काम का है उसको बदन रोक लेता है, खून की शक्ल में वो तब्दील होकर के चला जाता है, और जो जायज होता है उसको पेशाब और पैखाने की शक्ल में बाहर निकाल दिया जाता है। ये तो हमारे खाने की कमी है यानी हमारे खाने में नक्स है, और जन्नत के खाने में इस किस्म का कोई नक्स नहीं होगा। हम जो खाएंगे सारा का सारा बदन में जज्ब हो जाएगा, हमारा बदन सबको रिजा में तब्दील हो जाएगा, सब तहलील हो जाएगा हमारे बदन के साथ। तो उसमें न पेशाब आएगा, न पैखाना आएगा, न बलगम बनेगा, न थूक बनेगा, कुछ नहीं, सारे सब के साथ पाक। उनसे जो उन्हें जो कंघी मिलेगी सोने की कंघी मिलेगी, अल्लाह तबारक व तआला उनके बदन को मुअत्तर कर रखेगा, खुशबू फूटेगी उनके बदनों से। इंसान दुनिया में खुशबू के लिए
वो जलाता है, फलां जलाता है, तो उसकी रगबत को पूरा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में भी उद फराहम करेगा, अंगीठी फराहम करेगा, जिसमें वो उससे खुशबू हासिल करेंगे। ये कोई कहे भाई जन्नत में आग कहाँ से आएगी, जन्नत में आग कहाँ से आएगी कि अंगीठी जलाया जाए, उस पर उद रखा जाए और उससे खुशबू मुअत्तर हो। आग का काम यकीनन जलाना है, मगर अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आग की सलाहियत को महदूद किया जाएगा। वो लोगों के लिए उसमें धुआं नहीं निकलेगा, यानी ऐसा धुआं जो लोगों के लिए नुकसानदेह हो। उद रखेंगे उसका धुआं तो आएगा, मगर ऐसा धुआं नहीं जो लोगों के लिए नुकसानदेह हो। तो आग का जन्नत में होना कोई बड़ी नहीं है, अल्लाह ताला की कुदरत तो हर शय पर है। तो हमें अल्लाह की कुदरत पर यकीन होना चाहिए कि जो हदीस सही हदीस में वारिद है वो तो होकर रहेगा। वहां तो चिड़िया भी मिलेगी, वलहमे तैरी मिम्मा यश्तहून, चिड़िया का गोश्त मिलेगा, जो भी चिड़िया का की ख्वाहिश करेगा जो इंसान, चिड़िया का गोश्त मिलेगा, भुना हुआ गोश्त मिलेगा, कच्चा ही नहीं खाएगा। तो इस तरीके से जन्नत में उनको हासिल करने के लिए यूं तो खुद ही मुअत्तर होगा, मगर फिर भी इंसान दुनिया में जो कुछ बरत चुका है उसकी ख्वाहिश वहां भी करेगा, तो अल्लाह ताला उसकी ख्वाहिश पूरी करते हुए सब कुछ फराहम करेगा जो भी वो तमन्ना करेगा। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, वलकुम फीहा मा तदऊन। तुम जन्नत में जिस चीज भी रगबत करोगे, जिस चीज की भी ख्वाहिश करोगे, अल्लाह ताला वो ख्वाहिश तुम्हारी पूरी करेगा। वलकुम फीहा मा तदऊन, तुम्हारा जो भी मुतालबा होगा अल्लाह तबारक व तआला पूरा करेगा। नुज़ुलन मिन गफूरिर रहीम, ये ज़ियाफ़त होगी, मेहमान नवाजी होगी अल्लाह की जानिब से, जो बख्शने वाला है, बड़ा ही रहीम, वो करीम है, मेहरबान है। क्या हुआ भाई? नहीं, तो इस तरीके से इंसान को वहाँ सब कुछ सारे हर किस्म की नेमतें होंगी। वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, जो अल्लाह ताला से डरेगा अल्लाह ताला उसे दो दो जन्नत अता फरमाएगा। बल्कि यहाँ दो जन्नत का क्या है, एक जन्नत चांदी की होगी जिसमें चांदी की सारी चीजें होंगी, एक जन्नत जिसमें सोने की सारी चीजें होंगी, और उसमें अल्लाह तबारक व तआला रूरुल आइन से सबका इस्तकबाल करेगा, हर इंसान के हिस्से में रूरुल आइन देगा। कितने रूरुल आइन होंगे? कम से कम दो। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदऊन, का वो हूरुल ऐन कैसे होंगी? हूर के माने खूबसूरत, ऐन बड़ी बड़ी आंखों वाली, जो खूबसूरती जिससे खूबसूरती पैदा हो, ऐसी बड़ी आंख नहीं जो बदशक्ल बना दे। तो हूरुल ऐन आंखों वाली, अच्छी आंखों वाली, खूबसूरत अहले तक्वा के लिए, अल्लाह से डरने वाले बंदों के, अल्लाह के फरमा गुजार बंदों के लिए बड़ी कामयाबियां, उनके लिए बागात मिलेंगे, अंगूर के बागात, मुख्तलिफ किस्म के फवाके मेवे होंगे, और संग तो कवा इबातराबा, उन्हें बीबियां होंगी जो सीने उभरी हुई बड़ी ही खूबसूरत होंगी, और वो वहूरुल ऐन कमसालिल लुलुइल मकनून, ये बड़ी आंखों वाली बड़ी ही खूबसूरत बीवियां होंगी, कमसालिल लुलुइल मकनून, जैसे के मोती पोशी छुपा कर रखी गई हो, उस पर कोई गर्दो गुबार ना हो। तो किस कदर चमकती हुई मोती होगी, उसी कदर चमकती हुई ये हूरुल ऐन होंगी। इन्ना शाना हुन्ना इंशान फजअलना हुन्ना अबकारा उरबन अतराबा, कि अल्लाह ताला कहते हैं हमने उसके बड़े ही खूबसूरत अंदाज में पैदा किया है, हमने उन्हें बिक्र पैदा किया है, वो सैयब नहीं होंगी। ला यमस्तु उसको फीहिन कासिरातु तर्फ लम यतमिसुन इंसुन कबलहुम वला जान, जन्नत में जो ये हूरुल ऐन होंगी उसकी निगाहें नीचे होंगी, बड़ी शर्मीली होंगी, लम यतमिसुन इंसुन कबलहुम वला जान, उन इससे पहले
इस सबसे पहले जो जन्नती को दी जाएगी, उससे पहले किसी ने न इंस ने उसको छुआ होगा, न इंसान ने और न जिन ने उसे छुआ होगा। सब सो पाक, बड़ी ही इफ्फत वाली पाक दामन औरत होगी, बड़ी ही शर्मीली औरत होगी। इसलिए ये उस पर जो पोरनी होगी, नसीफ हुआ खैर मेरा दुनिया वमा की है कि जन्नत में जो औरत मिलेगी उसके लिबास तो जो उसको दी जाएगी, जो उसके सर पर होगी, उस ओढ़ने की कीमत खैर मेरा दुनिया उफिया, दुनिया और आसमानी जमीन की यानी जो कीमत हो सकती है उस सबसे बढ़कर उसकी कीमत होगी। ठीक है, इन मुत्तकीन फी ज़िलालिन वुयून وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون کہ مومن متقی لوگ اللہ سے ڈرنے والے لوگ سائے میں ہوں گے، نہریں بہریں گی، چشمے ہوں گے ان کے پاس، ہر طرح کے میوے ہوں گے جس کی وہ رغبت کریں گے، ساری ہر قسم کے میوے ہوں گے۔ کہا جائے گا کلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون، کھاؤ پیو اللہ تعالیٰ کی جانب سے کہ تمہاری مہمان نوازی ہو رہی ہے تمہارے عمل کی وجہ سے، کہ تو نے دنیا میں مشقت کو برداشت کیا اللہ کے لیے، اللہ کے لیے اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرتے رہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت دے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں آج جنت سے نواز رہا ہے۔ ایک شخص یہود میں سے ایک شخص نے کہا، یا ابو القاسم الست تزعم ان اہل الجنت یاکلون فیہا ویشربون، کہ ابو القاسم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ہے، ایک یہودی شخص نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، آپ تو دعویٰ کرتے ہیں کہ جنت میں لوگوں کو کھانے پینے کی چیزیں ملیں گی؟ تو رسول اکرم نے کہا، بالکل صحیح ہے، والذی نفسی بیدہ ان آدم لیعطا قوۃ مئۃ رجل فی المطعم والمشرب، کہ بے شک ایک مومن کو جنت کے اندر کھانے پینے کی چیز دی جائے گی، اور اس کو ایک مومن شخص کو جنت کے اندر 100 آدمی کی قوت حاصل ہوگی، کھانے پینے میں، شہوت میں، جمع میں 100 آدمی کی قوت اسے حاصل ہوگی۔ اس طریقے سے جب جنت میں جنتیوں کو داخل کر دیا جائے گا، فرشتے آواز دیں گے، یونادی منادن ان لکم ان تصحو فلا تسقموا ابدا، فرشتے آواز دیں گے کہ تم جنت میں رہو، صحت کے ساتھ رہو، کبھی یہاں تم کو بیماری نہیں لاحق ہوگی۔ وان لکم ان تحیو فلا تموتوا ابدا، تم جنت میں ہمیشہ ہمیشہ رہو گے، کبھی تم پر موت طاری نہیں ہوگی۔ وان لکم ان تشبو فلا تحرموا ابدا، تم جنت میں کبھی بوڑھے سے مرتبہ ایک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ نے فرمایا کہ عورت جنت میں داخل نہیں ہوگی، بیچاری بہت پریشان ہوئی کہ ہم جنت سے محروم، تو بتایا آپ نے کہ جنت میں جوانی کے عالم میں ہی لوگ داخل ہوں گے، سارے جنت کی جوانی کے عالم میں داخل ہوں گے، یعنی تو ابھی بوڑھی ہے مگر جب جنت میں جاؤ گی تو جوانی کی حالت میں جاؤ گی۔ اس طریقے سے ہلکا سا گویا مذاق تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور خوشخبری گویا بھی تھی کہ تم جنت میں اس حال میں نہیں جاؤ گی، تم جنت میں جاؤ گی اور جوانی کے عالم میں جاؤ گی، اس طرح سے خوشخبری بھی تھی کہ پھر سے مذاق بھی تھا۔ تو بہرحال جنت میں بڑھاپے کے ساتھ کوئی شخص نہیں جائے گا، ہر شخص جوانی کے عالم میں جائے گا، اور یہ جو جنت میں انسانوں کی خدمت کے لیے بچے ہوں گے وہ یہ دنیا کے بچے نہیں ہوں گے۔ بہت سارے لوگ تصور کرتے ہیں کہ کہتے ہیں بلکہ تصور کیا کہتے ہیں سمجھتے ہیں کہ مومن کے بچے جو وفات پا گئے ہیں وہ جنتیوں کے خادم ہوں گے، نہیں، بات ایسی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ولدان مخلدون بے اقوام و باریک و قاسم معین
मेहमान नवाजी के तौर पर जन्नती बच्चे अल्लाह ताला रहेगा, जन्नती बच्चे तख्लीक करेगा, बनाएगा अल्लाह ताला जन्नती बच्चों को, जन्नतियों की खिदमत करेंगे। दुनिया में जो बच्चे हैं और साथ हैं उसके सिलसिले में वो भी मोमिन के बच्चों के सिलसिले में वारिद है कि वो जन्नत में रहेंगे। रहे काफिर के बच्चे, उस सिलसिले में सवाल किया गया कि वो भी जन्नत में जाएंगे क्या, तो आपने एक जवाब दिया अल्लाह आलमो बेमा कानू आमिलीन, कि अल्लाह को पता है कि वो क्या करने वाले थे। अल्लाह को जो अल्लाह के जो इल्म में है क्या उसकी बुनियाद पर वो जन्नत या जहन्नम में जाएंगे कि क्या करने वाले थे, अगर दुनिया में इनको लाया जाता तो क्या करते, या ये कि अल्लाह आलमो बेमा कानू आमिलीन, कि अल्लाह को पता है कि वो क्या करने वाले थे। इसका मतलब यह है कि जैसा कि दूसरी हदीसों से मालूम होता है कि बच्चे हो जो जिनकी वफात बचपन में हो गई है वो, या वो लोग जो पागल हो, वो लोग जिन्होंने जिन तक शरीयत नहीं पहुंची, वो लोग, इन सब का इम्तिहान कयामत के दिन अल्लाह ताला के पास होगा, और उस इम्तिहान में जो कामयाब होगा वो जन्नत में जाएगा और जो नाकाम होगा वो जहन्नम में जाएगा। और इम्तिहान भी किस किस्म का होगा, उसी के ये लोग अल्लाह ताला के सामने उजर करेंगे कि हमने दीन को सुना नहीं, दीन को समझा नहीं, तो अल्लाह ताला कहेगा अच्छा अब तो इताअत करोगे, अब तो सुनोगे, अब तो बात मानोगे, कहेंगे सब हाँ, तो अल्लाह ताला कहेगा कि ठीक है, आग लाई जाएगी और कहा जाएगा कि चलो इस आग में दाखिल हो जाओ, तो जो लोग आग में दाखिल हो जाएंगे वो जन्नत में हिस्से में जाएंगे और जो नहीं दाखिल होंगे उनको घसीट कर जहन्नम में दाखिल कर दिया जाएगा। तो बहरहाल ये जो यह हसबात के विजदान मुखल्लदून अबी व बारिक व कासिम मई के जन्नतियों की खिदमत पर बच्चे मामूर होंगे, बच्चे खिदमत करेंगे, ये बच्चे दुनिया में पैदा हुए बच्चे नहीं होंगे, अल्लाह ताला जन्नत के लिए ही उन्हें मखसूस बनाएगा, पैदा करेगा। उत्बा इब्न गज़वान रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि मसलु जन्नति लति इन्नमा बैन मिस्राइन मसालिउ जन्नति मसीरतु 40 सना वलयातियन्न अलैहा यौमुन वहुवा क़दीदुन मिन अज़्ज़िहाम, कि एक दिन आएगा जबकि जन्नत भरी हुई नजर आएगी। और कहा अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु क़ाल कुलना या रसूल अल्लाह अल जन्नत मा बिनाउहा, जन्नत में जन्नत की तामीर किस चीज से हुई है, तो आपने फरमाया लबिनतुम मिन फिद्दतिन व लबिनतुम मिन ज़हब, ये जन्नत वो होगी जिसकी ईंटें चांदी की होंगी और एक जन्नत वो होगी जिसकी ईंटें सोने की होंगी, व मिलातुहा अल मिस्कुल अज़फर, और उसका जो चूना सीमेंट वगैरह जो इस्तेमाल किया जाएगा वो मिश्क का होगा, मजमू मिश्क होगा, वह हसबा उहा अल्लू वल याकूत, और उसमें जो पत्थर और कंकर होंगे वो मोती के होंगे, याकूत के होंगे, वह तुरबत उहा जाफरान, और उसकी मिट्टी जाफरान की होगी, बड़ी ही खुशबूदार होगी। इस तरीके से अल्लाह तबारक व तआला की सबसे बड़ी नेमत ये जन्नती को जन्नत हासिल होगी, जन्नती को हासिल होगी वो अल्लाह तबारक व तआला की रुयत होगी, वो अल्लाह तबारक व तआला की रुयत होगी। कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नकुम सतरून रब्बकुम कमा तरून हादल कमर, हादल कमर ला तुगामून फी रुयतिह, कि तुम क़यामत के दिन अल्लाह ताला को ऐसे ही देखोगे जैसे कि चौधरी का चांद तुम देखते हो, उसके देखने में किसी को धक्का देना नहीं पड़ता, जो जहां होता है वहीं से चांद उसको नजर आता है, तो अल्लाह तबारक व तआला को देखने के लिए धक्कम धुक्का नहीं करना पड़ेगा, जो जहां होगा वहीं से अल्लाह ताला को देखेगा। अगर ये चाहते हो कि अल्लाह की रुयत हासिल हो, कि अल्लाह की रुयत ये क़यामत में ही होगी, दुनिया में नहीं होगी, कि अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया में
दुनिया वालों की निगाहों को इतनी कुव्वत नहीं दी है कि ये अल्लाह की रुयत को बर्दाश्त कर सके। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने मूसा अलैहिस्सलाम से दरख्वास्त की कि कहो अल्लाह ताला से कि हमें दिखा दे। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी बात मानकर अल्लाह ताला से दुआ की कि हमें दिखा दे, तो कहा लन तरानी वलाकिन इज़ा जबल फैन इस्तक़र्रा मकानहु फसौफ तरानी। जवाब मेरा लन तरानी, तुम हरगिज़ मुझे नहीं देख सके। दुनिया में तुम्हारा जिस्म तुम्हारी आँख इस काबिल नहीं है कि मेरी रुयत को बर्दाश्त कर सके। हाँ, क़यामत में अल्लाह तबारक व तआला की रुयत हासिल होगी। अल्लाह ताला वो जिस्म में कुव्वत और आँख में वैसी ताकत देगा कि इंसान देखकर अल्लाह ताला को बेहोश नहीं होगा बल्कि खुशी हासिल होगी। तो कहा अल्लाह ताला को तुम क़यामत में वैसे ही देखोगे जैसे कि चौधरी के चाँद को देखते हो। चौधरी चाँद की एक तस्वीर सूरज से नहीं कि सूरज देखना इंसान के आँख चकाचौंध हो जाती है जब सूरज अपनी रोशनी के साथ हो। तो चाँद बेहतरीन है, उसको हर आने से इंसान देख सकता है, आँखों को ठंडक हासिल होती है। तो अल्लाह तबारक व तआला को तुम वैसी देखोगे जैसे अपनी अपनी जगह से जैसे कि चौधरी के चाँद को देखते हो। और अगर तुम अल्लाह की रुयत हासिल करना चाहते हो, तुम चाहते हो कि अल्लाह का दीदार तुम्हें हासिल हो क़यामत के दिन, तो पाबंदी करो दो नमाजों की खास कर। फ़ैन इस्तताअतुम अल्ला तुग़लबू अला सलातिन क़ब्ल तुलूई शम्स व क़ब्ल ग़ुरूबिहा, कि अगर तुम से हो सके बल्कि तुमको दो नमाज फज्र और असर नमाज की पाबंदी करो। इसका यह मतलब नहीं कि दूसरी नमाज को छोड़ दो, नहीं, इसका खुसूसी अहतमाम करो। इनका खुसूसी अहतमाम करोगे तो तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला की रुयत हासिल होगी। अल्लाह ताला क़यामत के दिन जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे तो अहले जन्नत से खिताब करेगा, कहेगा या अहले जन्नत फयकूलून रब्बैक रब्बना वसअदैक। अल्लाह ताला जन्नतियों से खिताब करेगा, कहेगा जन्नतियों, सब कहेंगे हाँ अल्लाह तेरी जात बाबरकत है। अल्लाह पूछेगा हल रजी तुम, भाई जन्नत की नेमतों से तुम राजी हुए, तुम जो चाहते मिल गया। फयकूलून वमा लना ला नरजा वक़द आतैतना मा लम तुअति अहदन मिन खल्क़िक। ए अल्लाह क्यों नहीं हम तुमसे खुश होंगे, तूने तो हमें वो नेमतें दी हैं जो तूने किसी और को नहीं दी है, हम क्यों नहीं तुझसे राजी होंगे। फयकूल अना उअतीकुम अफ़ज़ल मिन ज़ालिक, भाई अब तक जो तुम्हें नेमत मिली है उससे भी और अच्छी नेमत हम तुमको देने वाले हैं। कालू या रब्बे वाय्यु शैइन अफ़ज़ल मिन ज़ालिक, मेरे रब इससे अब और कौन सी नेमत बढ़कर हो सकती है। फयकूल वश्हिदु अलैकुम रिज़वानी फला अस्खतु अलैकुम बादहु अबदन, सुनो मैं तुम सबसे राजी हो गया, मैं कभी तुमसे नाराज नहीं हूँगा। ये सबसे बड़ा अल्लाह का करम होगा, सबसे बड़ा इनाम होगा कि अल्लाह तबारक व तआला अपनी रजा अहले जन्नत के लिए जाहिर कर देगा कि मैं तुमसे राजी, मैं कभी तुमसे नाराज नहीं हूँगा। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को उस जन्नत के हुसूल के लिए मेहनत करने की तौफीक अता फरमाए। ये जन्नत बगैर मेहनत के मिलने वाली नहीं है, ये जन्नत तो उस काम की वजह से हमें दी जाएगी और अल्लाह के फजल और करम से काम हमारा सबब बनेगा, बदल नहीं बनेगा। कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में ही हमारे ऊपर जिस कदर इनाम और इकराम किया है उसका हम शुमार नहीं कर सकते, हम उसका बदला कहाँ चुका सकते हैं कि अच्छे बदले काम के बदले और अच्छे के हम मुस्तहिक हों। कहा अल्लाह तआला ने وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते। कह जाए कि हर नेमत पर हम उसका शुक्र अदा करें, कह जाए कि हर नेमत पर हम उसकी हम तो सना करें, जो हम गिन ही नहीं सकते तो हर हर नेमत पर उसकी हम तो सना कहाँ से कर सकते हैं। तो इस तरीके से मगर हम उसकी इताअत व फरमाबरदारी करेंगे तो अल्लाह ताला मजीद हमें अपने नेमतों से अल्लाह का फजल करम होगा, हमारे अमल का बदला नहीं होगा। चुनांचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी भी इंसान को उसका अमल उसको जन्नत में दाखिल नहीं करेगा।
साहब परेशान हो गए, कहा वरान से या रसूल अल्लाह, क्या आप भी अपने अमल के बदले जन्नत में नहीं जाएंगे? कहा नहीं, इल्ला अन यतगम्मदनी अल्लाह बिरहमती, बस अल्लाह का फजल करम हो जाए तभी मैं भी जन्नत में जा पाऊंगा। तो इंसान कुछ भी करे, कुछ भी करे, वो ये नहीं कर सकता कि मैंने इतना कुछ कर लिया है कि अल्लाह ताला को तो जन्नत देना ही पड़ेगा। नहीं, कि आपने जो कुछ किया है उसमें कितना कबूल हुआ और कितना कबूल नहीं हुआ क्या पता। इसलिए हर इंसान को चाहिए कि पूरे इखलास के साथ, पूरे इखलास के साथ अल्लाह के बताए हुए तरीके पर चले, हर किस्म के अमल सालेह को अपनाए, छोटा से छोटा क्यों ना हो उसको हकीर जानकर न छोड़े, और हर किस्म की बुराई से बचे। वो बजाहिर छोटी बुराई क्यों ना नजर आती हो, कि हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला के नजदीक तुम जिस बुराई को छोटी बुराई समझ रहे हो वो बड़ी बुराई हो, मोहलिक हो, तुम्हें जन्नत से महरूम कर दे। इस तरीके से फला तुज़क्कु अन्फुसकुम हो आलमो बिमन तक़ा, तुम्हारा काम अमल सालेह को अपनाना, अल्लाह की इताअत को अपनाना, मासियत से बचना है, मगर किसी मरहले में यह ना समझना कि मैंने तो बड़ा काम कर लिया, मैंने कौम की बड़ी खिदमत कर दी, मैंने अल्लाह की इबादत में किसी किस्म की कोताही नहीं की, अब तो मुझे इत्मीनान है जन्नत का। नहीं, तुम्हें हर वक्त हर लम्हा अल्लाह का खौफ लगा रहना चाहिए कि पता नहीं हमारे किस बुरे अमल की वजह से, बुरी नीयत की वजह से, अमल क्या बुरी नीयत की वजह से हमारा कौन सा अमल बर्बाद हो जाए, गाय हो जाए। इसी कहा वद्रू हो खौफों व तमाह इल्ला रहमतुल्लाह कई मुहसिन, तो अल्लाह से डरते हुए जहन्नम से बचने के लिए और जन्नत की लालच में कि हम अल्लाह की इताअत व फरमा बरदारी करेंगे तो वो जन्नत हमें मिलेगी जो माला आइनुन रात वाला उदुन समयत, इसको किसी आंख ने देखा नहीं और न किसी कान ने सुना है, वाला खतर आला कल्बे बशरी। ठीक से कहा अल्लाह ताला ने वले मन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान फबअय्यि आला रब्बिकुमा तुकद्दिबान, जो अल्लाह से डर कर जिंदगी गुजारेगा अल्लाह ताला उसके लिए जो भाग अता फरमाया, जवात अफनान उसकी डालियां बहुत बड़ी बड़ी होंगी, और जिसको बनाया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि एक एक दरख्त ऐसा के सवार आदमी 100 साल चले फिर भी एक दरख्त को पार न कर सके। यखरुजु मिन्हुम वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान फबअय्यि आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान जवात अफनान फबअय्यि आला रब्बिकुमा तुकज्जिबान, इसके आगे मजीद अल्लाह की नेमतें गिनाई गई हैं, फीहिन कासिरातुत तर्फ लम यतसुन इंसुन क़ब्लहुम वला जान हूरुन मक़सूरातुन फिल ख़ियाम वगैरह। तो इस तरीके से इन्नल अब्रार लफी नईम अलल अराइक यंज़ुरून तअरिफु फी वुजूहिहिम नज़रतन नईम, नेक आदमी इन्नल अब्रार लफी नईम, नेक आदमी अल्लाह की नेमतों में होगा, अलल अराइक यंज़ुरून वो तक्की बेहतरीन मसल पर बैठे होंगे। क्या आवाज नहीं जा रही है, कुछ परेशानी है? इन्नल अब्रार लफी नईम अलल अराइक यंज़ुरून तअरिफु फी वुजूहिहिम नज़रतन नईम, चेहरे से ही उनकी खुशहाली उनकी खुशी टपक रही होगी, देखने की नहीं मसरत होंगे। और अल्लाह तबारक व तआला क़यामत जन्नत में जुमा जुमा बाजार लगाएगा, जन्नती बाजार को जाएंगे हर जुमा, और जब बाजार से वापस होंगे तो उनके चेहरे कपड़े बड़े ही बारौनक सब पर चमक होगी, जिसको देखकर उनकी बीवियां खुश होंगी। तो इस तरीके से अल्लाह ताला जन्नतियों के लिए जैसे कहा वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसकुम वलकुम फीहा मा तदउन नुज़ुलन मिन गफूरिर रहीम, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मेहमान नवाजी होगी, और सबसे बड़ी मेहमान नवाजी कि हमारा आका हमसे खुश हो जाए, हमें अपनी दीदार का मौका अता फरमाए और ऐलान कर दे कि जाओ अब मैं तुमसे राजी हो गया, कभी तुमसे नाराज नहीं होगा। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हम तमाम मुसलमानों को अल्लाह ताला की मुकम्मल हुक्म की पाबंदी की तौफीक अता फरमाए,
हर किस्म की मासियत से बचाए और अल्लाह ताला के इस पैगाम को, दीन इस्लाम को हर इंसान तक पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए कि हमें जैसे अल्लाह ताला ने ईमान की नियामत से नवाजा है, इस्लाम की नियामत से नवाजा है, उसकी इबादत की तौफीक अता फरमाई है, और हमें उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला इस काम की वजह से हमें जन्नत नसीब फरमाएगा, तो हमें इस बात की कोशिश करनी है, अल्लाह का हुक्म है हमें कि हम इस दीन की तबलीग करें कि लोग अपने खालिक व मालिक को पहचानें, खालिक व मालिक को पहचान कर उसकी इबादत में लग जाएं, ताकि अल्लाह ताला उनसे राजी हो और सबों को जन्नत नसीब करे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम लोगों को हर उस बात की तौफीक अता फरमाए जिससे अल्लाह राजी हो और हमें जन्नत नसीब हो। आमीन। मुझे कुछ कमेंट्री करने दीजिए, फिर सवाल पूछिएगा। एक मिनट भाई, प्लीज प्लीज। शेख साहब ने आज हमें बताया कि अल्लाह ने, गॉड ने हमें क्रिएट किया अपनी इताअत के लिए, अपनी ओबीडियंस के लिए, और अल्लाह ताला ने अट्रैक्शन के लिए जन्नत भी रखा और हमें जन्नत के डिटेल्स भी बताएं, और हमें ये भी बताया कि जो अल्लाह ताला के डिसोबीडियंस करेगा, अल्लाह ताला की अदात नहीं करेगा, उसके लिए जहन्नम का अजाब भी है। अब मैं आप लोगों से गुजारिश कर रहा हूँ, जो लोग यहाँ मौजूद हैं वो सवाल पूछ सकते हैं, किसी के जहन में कोई सवाल हो तो वो पूछ सकता है। सिस्टर्स अपने सवाल चैटिंग में पूछ सकती हैं। प्लीज सवाल। सवाल पूछने से पहले थोड़ा अपना नाम और प्रोफेशन और किस बैकग्राउंड से आते हैं, मतलब किस रिलीजन को फॉलो करता है, सब बता दें तो शेख को आंसर देने में आसानी होगी। जी जी जी। जॉन भाई, आप कुछ पूछ रहे थे, इंशाल्लाह आप अनम्यूट करके पूछ सकते हैं। अनम्यूट करिए पहले आप। ब्रदर, आपकी आप बोल रहे हैं लेकिन आपकी आवाज नहीं आ रही है, आपकी माइक म्यूट है, आप अनम्यूट कीजिए उसको। हेलो ब्रदर, वो क्वेश्चन पूछ रहा है। जी वन मिनट। मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे ये पता लगता है, जैसे इसका जो मीनिंग है अल्लाह उनको सुकून दे, तो हमारा क्वेश्चन है कि जब वो खुदा के एक पैगाम सुनाने आए, मैसेंजर थे, तो उनको अल्लाह के सुकून की क्या जरूरत है, वो तो ऑलरेडी सुकून में होने चाहिए, तो हम क्यों उनके नाम के आगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगाते हैं? ये हमारा ताल्लुक अल्लाह और उसके रसूल से होना चाहिए, तो मोहब्बत के इजाफे के लिए ये बात कही जा रही है, वरना अल्लाह ताला ने तो उनके लिए वादा कर दिया है, लियक्फिर लकल्लाहु मा तकद्दमा मिन ज़म्बिका वमा ताख़र, अल्लाह तबारक व तआला आपके अगले पिछले सारे गुनाह माफ कर चुका है। अल्लाह ताला ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो जन्नत में दर्जा रखा है वो किसी और को नहीं है, तो फिर ये जो हमारी तरफ से उनके लिए सब सुकून की दुआ, ये हमारा उनसे कल्बी ताल्लुक कायम करने के लिए है, वरना अल्लाह ताला ने तो उसे बेनियाज कर रखा है, कल्बी ताल्लुक कायम करने के लिए कहा है। हेलो सर, कल्बी ताल्लुक मतलब, कल्बी ताल्लुक मतलब यानी दिली ताल्लुक, हमें उनसे दिली मोहब्बत होती रहे, कि उनके जरिए से हमें इस्लाम पहुंचा, जिसकी वजह से अल्लाह का करम होगा तो हम जन्नत में जाएंगे, उस पर हम उनका ब्लेसिंग कहिए ना, कि उनका शुक्रिया अदा करते कि उन्होंने ऐसा किया, तो शुक्रिया के अल्फाज कह लीजिएगा। अच्छा, ईसा अलैहि सलाम के लिए आया है कि ईसा अलैहि सलाम, ईसा जो सलामती सुकून में है, यानी सारे नबियों के लिए अलैहि सलाम और कहा जाता है, अलैहि सलातु वस्सलाम भी कहा जाता है, कोई माने कोई रुकावट नहीं है, तो सारे नबियों के लिए ऐसा कहा जाता है, ईसा अलैहि सलाम के लिए भी, मूसा अलैहि सलाम भी, इब्राहिम अलैहि सलाम, आदम अलैहि सलाम, जितने नबी हैं सबके लिए ये हमें सिखाया गया है, कि हम सबके लिए ये इसके कल्बी मोहब्बत का अदाव का और उसके लिए दुआई अल्फाज इस्तेमाल करें। ये जो अभी आपने अब जो सुना रहे थे मैसेज, में उसको सुन रहा था, और उस मैसेज में जन्नत के बारे में, उसका कितने किलोमीटर में क्षेत्र है और क्या है जन्नत के अंदर, आप बता रहे थे, मतलब ध्यान से सुन रहा था उस बात को, और एक मूर्ति का भी जिक्र करा आपने उसमें,
एक मुहूर्त का भी जिक्र करा, तो मैं जानना चाहता हूँ किस किताब में जिक्र है इस मुहूर्त का, कि वहां पे कितनी लंबी मूर्ति। जी मूर्ति जी मूर्ति उसमें कोई नहीं होगी। का अभी जिक्र कर रहे थे ना आप, मूर्ति नहीं पुतला, दरख्त भाई, दरख्त है जो इतना लंबा चौड़ा है, उर्दू था वो दरख्त, मतलब ट्री, ट्री। हूर से कंफ्यूज कर रहे हैं, हूर से कंफ्यूज कर रहे हैं। अच्छा हूर कह रहे हैं क्या? एक और हूर एक और में क्वेश्चन। जी जी सुनिए, लिसन, जैसे जो लेडीज जो है नमाज पढ़, हाँ जी कहिए, जो लेडीज, हेलो लिसन, जी बोलिए बोलिए। यहाँ जब ऐसा लिखा है कि जन्नत में हर नमाजी को जो अल्लाह का नमाज पढ़ेगा बफरदार रहेगा, 72 हूरें मिलेंगी, तो कई लोगों ने हमसे क्वेश्चन किया, हमारी बात ही पर्सनल, तो उन्होंने कहा लेडीज के लिए पूछिएगा आप कि जो लेडीज नमाज दुआ रमजान पढ़ती हैं, सब कुछ करती हैं, खुदा को खुश करती है, उनके लिए जन्नत में क्या रखा हुआ है, उनको जन्नत में क्या इनाम मिलेगा? जन्नत में उनको इनाम, ये जैसे दुनिया में औरत एक से ज्यादा शौहर नहीं होंगे, आखिरत में भी औरत को एक से ज्यादा शौहर नहीं होंगे, कि औरत की इज्जत के खिलाफ है, औरत की इज्जत के खिलाफ है एक से ज्यादा मर्द का होना उसके लिए, तो उसके औरत को जो मिलेगा शौहर जो मिलेगा वो बड़ा ही खूबसूरत होगा, उसके दिल को खुश करने वाला होगा, ये सब उसके लिए होंगी। यानी और जो मर्द भी जो होंगे, जैसे कहा ना जन्नत में हूर होगी फला फला होगी, तो जन्नत में जो मर्द जाएंगे उनके चेहरे भी उसी तरीके से चमक रहे होंगे, जिसे देख करके वो औरत को खुशी और ताजगी हासिल होगी। रहा सवाल के मर्दों के लिए इतनी हूरें हैं तो औरतों के लिए भी उतने मर्द होंगे, नहीं भाई, वो तो उसकी इज्जत के खिलाफ है, उसकी इज्जत के खिलाफ है कि वो 70 आदमियों की बीवी बने। तो जैसे दुनिया में उसकी इज्जत और इफ्फत का तकाजा है कि एक ही हो, आखिरत में भी उसके लिए एक ही होगी, और उसे वो इतना खूबसूरत है, यानी जैसे मर्दों को खूबसूरत मिलेंगे। क्या नहीं, अगर किसी ने कहा तो भाई उसकी दलील चाहिए, जाकिर नायक साहब ने भी अगर कहा तो दलील चाहिए, दलील से खाली है वो, इसकी हमारे नजर में कोई दलील नहीं है कि औरतों के 72 मर्द मिलेंगे, या ये तो 72 का तर्क तो हमें किसी से हदीस में नहीं मिल रहा है। यार शेख, मेरा नाम हिदायत बेग है, मेरा सवाल ये है कि 72 फिरके जो हैं उसमें सिर्फ मुसलमान शुमार होंगे या गैर मुस्लिम भी शुमार होंगे, या शिया भी, जो भी दुनिया में है सारे लोग उसमें शुमार होंगे? वाहिद हाफिज जन्नत, एक फिरका जन्नत में जाएगा और वो मोमिनीन का फिरका जो अपने जो शिर्क से खाली होगा, कह लीजिए मोमिन का वो फिरका जो शिर्क से खाली होगा वो जन्नत में जाएगा। नहीं वो नहीं बता रहा हूँ, मोमिन ईमान का दावा करे मगर शिर्क है, ईमान का दावा करे मगर शिर्क है, तो ऐसा ईमान काफी नहीं है जन्नत में जाने के लिए, जैसा कि अल्लाह ताला ने नबी को खुद कहा। 72 फिरके में गैर मुस्लिम के भाई भी होंगे क्या? गैर मुस्लिम के हिंदू भी होंगे क्या? हिंदू नहीं हो सकते जन्नत में जाने वाले। यानी गैर मुस्लिम ने शिर्क की वजह से वो किसी हाल में जन्नत में दाखिल होने वाले नहीं। वो बात गैर मुस्लिम भी एक फिरका है, गैर मुस्लिम भी एक फिरका है क्या? 72 फिरकों में शुमार होता है क्या शेखो? तफ्तरिक उम्मती, उम्मत आम है, मोमिन ही के साथ खास नहीं है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत, आपकी बेइज्जत के बाद इस दुनिया में जितने लोग हैं सब आपकी उम्मत में दाखिल। तो जैसे इससे पहले, जैसे इससे पहले यानी इस तरह से यहूद पिछले 970, उसी तरीके से इस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पूरी कुल या अय्युहन नास इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीअन, इसके तहत नारे होंगे, मगर सबको कहा कुल हाफिन नारी इल्ला वाहिदा। और दूसरा सवाल शेख, ये जो कब्र के अजाब के बारे में है, उसमें गैर मुस्लिमों को भी सवाल होता है क्या शेख? हिंदू को भी सवाल होता है क्या कब्र के अंदर, या सिर्फ सबसे सबसे सवाल होगा? गैर मुस्लिम से भी सवाल होगा, सबसे सवाल होगा।
एक एक रिक्वेस्ट है, क्वेश्चन पहले हम लोग इंशाल्लाह अपने शायद गैर मुस्लिम भाई से, जैसे जॉन भाई, और अगर आप पूछना चाहते हैं तो आपको फर्स्ट प्रेफरेंस इंशाल्लाह दिया जाएगा क्वेश्चन पूछने के लिए, उसके बाद हम लोग दूसरे भाई बहन का क्वेश्चन। ब्रदर जॉन, आपको और कोई क्वेश्चन पूछने? और ये शेख, जो ईसाई लोग जो हैं क्रिसमस जो बनाते हैं वो किस खुशी पर मनाते हैं शेख? ईसाई लोग जो क्रिसमस जो ईद मनाते हैं वो लोग किस खुशी पर, किस बिना पर? वो कहा जाता है कि ईसा अलैहि सलाम की वलादत उस दिन हुई थी, उस उनकी वलादत की खुशी में वो क्रिसमस मनाते हैं। एक क्वेश्चन है सिस्टर रिजवाना का, मुंबई से है वो, उनका सवाल ये है कि जन्नत अदन और जन्नत फिरदौस में क्या फर्क है, कुरान की कोई आयत या हदीस से बताएं। हदीस में कहा इन्नल फिरदौस अअला जन्नत, जन्नत में सबसे आला दर्जे का की जन्नत जन्नतुल फिरदौस है, बाकी उसके नीचे समझिया। और एक शेख, अब सलाम करने के जो तरीका बताया गया है इस्लाम में, अहदीस में सलाम करने का, कहीं भी किसी के घर में जा रहे हैं तो सलाम करिए और इजाजत मांग कर दाखिल होना चाहिए, कुरान में भी हदीस में भी मिलता है। अब रही बात, हम खुद एक घर की चाबी डालकर मस्जिद को या कहीं गए हैं, हमको मालूम है कि घर के अंदर कोई नहीं है, फिर भी हमारी आदत यह है कि हम उस दरवाजे को खोलकर जैसे अंदर जा रहे हैं तो हमारी आदत है कि हम सलाम करके जा रहे हैं, तो ये क्या कर सकते हैं क्या शेख? इस तरह कर सकते नहीं बल्कि करना चाहिए। अल्लाह ताला ने कहा वइज़ा दखलतुम बुयूतन फसल्लिमु अला अन्फुसिकुम, जब तुम किसी घर में दाखिल हो तो अपनी जात पर सलाम करो, यानी अगर कोई नहीं हो तो कम से कम अपने ही ऊपर सलाम करो, तो ऐसा करना चाहिए, कोई रहे या ना रहे हमें घर में दाखिल होते हुए सलाम करके दाखिल होना चाहिए। कुरान कह रहा है वइज़ा दखलतुम बुयूतन फसल्लिमु अला अन्फुसिकुम तहियतन मिन इंदिल्लाह मुबारकतन तैयबा, कि जब तुम किसी घर में दाखिल हो तो अपनी जात पर सलाम करो, अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे तुम्हें मुबारकबादी हासिल हो, अल्लाह तबारक ताला की तरफ से तुम्हें रहमत हासिल हो, ये कहा गया है कुरान में, कहा गया है। जज़ाकअल्लाह, बारकल्लाह फ़ीक।